मॉर्निंग। मुझे एक प्रॉब्लम थी 5-6 साल से। वो प्रॉब्लम क्या थी, मैं तो सो जाता था, जो मेरे पास में सोता था ना वो नहीं सोता था। आप समझ गए होगे। तो उतने खुरारे आते थे मुझे, सुदीप सर भी इसके शिकार हुए हैं एक बार। और मैं थैंक्स कहता हूँ आरजी फ्यूल का, एक बार जोरदार ताली। और सुदीप ने गलती से मुझे एक बार जम्मू में बुला दिया, वो मैंने लेके आया और 10 दिन में जो मेरे घाटे थे वो बंद हो गए। आज मैं भी सोता हूँ, मेरे पास वाला भी सोता है। और दूसरा मुझे एक रिजल्ट मिला ओके फिटनेस का। ओके फिटनेस का मैंने सिर्फ जैसे रूटीन में पीते हैं चाय पीते हैं वो पीनी शुरू कर दी। आज मेरा 6 किलो वेट लूज हो गया, 6 किलो। और सबसे बड़ी बात, मैंने जो रात वाली पार्टी भी बंद नहीं करी है, वो भी मेरी चालू थी और 6 किलो मेरा वेट लूज हो गया। मैं हैरान हूँ खुद अपना वेट के। और थैंक्स करता हूँ ओके लग गया। थैंक यू।